Hello and good evening, everybody. Jai Hind. Good evening, Harish Bhai. It is such a great honor. Good evening. How are you, sir? Well, very as well. As Rajesh said, in a Big B movie, I am a B-level Tollywood star, so there's no way I can be a cameo. Yeah. You are the Big B in our field. And what an honor to introduce you, sir. And so Harish Bhai has made a unique contribution to our knowledge, for especially like me, people like me of our generation, and even before our generation and the next generation to come, who wants to approach the Himalaya with curiosity, not just follow any stereotype or just any laid down pathway. Harish Bhai had been the pioneer, has been laying down, you know, showing us ways to explore. And he has been doing that for many, many decades now. He has 17 books to his hand. He has been he's the so much honored and loved emeritus author, editor of the Himalayan Journal. And he's been awarded by almost all the international mountaineering bodies all over the world. He is our proud. That's in one word. I mean, you can always find about him in Wikipedia and in his own website and in all these, you know, so many news articles about him. But from my heart, I owe a lot to Harish Bhai, because when I was in college and when I started going to the mountains, it is his articles, it is from his expedition reports, the way he wrote them in a very scientific manner, has been one of the most inspiring points of inspiration for me. So thank you, Harish Bhai. I am sure your talk, which is of much more interest day by day, every day now, of the Siachen Glacier. And I am, like everybody else in Institute of Exploration, is eagerly waiting for your talk. So I will not stand in the way between you and the audience today. Harish Bhai, it is so nice to see you. Please stay well. And be safe, sir. Keep inspiring us. You are still very young. You are not 75. You are platinum. Yeah. You are platinum to us. You are not 75. So thank you. So over to you, Harish Bhai. Over to the club and let the evening begin. Haji. Well, good evening. Sabse pehle to I would like to congratulate Institute of Exploration on completing 50 years. It is a very good, long achievement for a club or any institute to last for 50 saal and kitna kaam karna, so it is something very good. So that's why when I was first told, remember, you must participate in such a great celebration. So congratulations, and please carry on. Okay, I now will come to my today's talk. What is it? We in the north, we have a Siachen Glacier, and along with there is the Valley of Shark. Aur aajkal jo aapne paperon mein zyada padha hoga, वहाँ गलवन वैली है और वहाँ पे अपना इंडिया और चाइना का भी काफ़ी बैटल हुआ है. तो ये सब वो एरिया का पूरा है, ये सियाचन ग्लेशियर, गलवन वैली, काराकोरम पास. और वहाँ मैं जब गया था, सियाचन में 2-4 बार गया हूँ, और यहाँ पे तो ये उसका पूरी कहानी है, स्टोरी. आई होप यू विल लाइक इट. तो ये एक मेरी किताब है, सियाचन ग्लेशियर द बैटल ऑफ रोजेस. तो सियाचन का मतलब होता है सियाचन, सिया यानी रोज, रोज की जगह. तो सियाचन ग्लेशियर में काफी रोज मिल जाते हैं, वाइल्ड रोजेस, तो तभी वो ग्लेशियर को सियाचन बोलते हैं. और अपना इंडिया का जो मैप देखेंगे तो उसके एक्सट्रीम नॉर्थ में जो ऊपर आपको दिख रहा है सियाचन ग्लेशियर लिखा हुआ, तो यहाँ पर ये बिटवीन, एक बाजू चाइना है, एक बाजू पाकिस्तान है, और ये बीच में सियाचन ग्लेशियर है. तभी उसके लिए लड़ना और उसको प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है, नहीं तो अदरवाइज पूरा यू नो चाइना और पाकिस्तान एक हो सकते हैं ऊपर, और उसमें काफ़ी तकलीफ हो रही है. और इसीलिए वहाँ ये अक्सर चीन के बाजू में गलवन वैली है, वो भी आप देखोगे गलवन वैली और सियाचन ग्लेशियर दोनों काफ़ी नज़दीक है. तो वो जो गलवन वैली में तभी वो चाइनीज आ गया, तो देट वॉज मोर वरी कि भाई वो और सियाचन ग्लेशियर और पाकिस्तान जो सब एक साथ हो जाए तो इट विल बी अ बिग प्रॉब्लम. तो तभी इतना स्ट्रॉन्ग डिफेंस हम लोग ने किया है. मैं जब पहली बार बहुत सालों पहले गया था, 1980 में, सियाचन लेह से जाना पड़ता है सियाचन ग्लेशियर, तो कम्प्लीटली एम्प्टी स्ट्रीट लेह की,
और अभी तो आप जाओ तो इधर चलने की जगह नहीं मिलती, इतने टूरिस्ट आ जाते हैं। और ये लेह का पूरा मैदान है, और उसके पीछे जो सफेद आपको माउंटेन रेंज दिख रहे हैं, दैट इज खारदुंग रेंज। और वो खारदुंग ला करके वहाँ पास है, और उसके बियॉन्ड इज ईस्ट काराकोरम, जहाँ ये बड़े बड़े अपने माउंटेन है। ये खारदुंगला पास 18,380 फीट का है, और ये मैं 1980 में यहाँ बैठा हूँ, और ये बॉर्ड ऐसा ही रहा, पर अभी 20-25 साल से यहाँ इतने टूरिस्ट और सब बढ़ गए कि आप बात नहीं पूछो। ये ऊपर से जो आप व्यू देखो तो पूरा यहाँ पे सामने जो अपने रिवर जा रही है, ये सियाचेन ग्लेशियर का, और नीचे न्यूब्रा रिवर आई, और उसके राइट साइड पे आप देखो यहाँ पे, तो ये जो जा रहा है वो अपना ये चौक रिवर और गोइंग टू काराकोरम पास, और यहाँ से ये गलवन नदी आई, गलवन रिवर। तो वो हिसाब से और गलवन रिवर यहाँ से ऐसा एकदम बीच में काटती है, तो तभी उसके लिए इतना काफी चिंता का विषय है। वो जमाने में बहुत कम लोग जाते थे, तो हम लोग ये सियाचेन ग्लेशियर पे खड़े हैं, आर्मी की एक ट्रक जा रही है, अभी तो बड़े बड़े कन्वॉयज जा रहे हैं वहाँ पे, और आगे का रास्ता भी बहुत खराब है, अभी तो काफी सुधार दिया होगा होपफुली, पर पूरा ग्लेशियर के ऊपर से और बर्फ से बनाया है, तो इसको सुधारना भी बहुत मुश्किल काम है। और ये अक्टूबर महीने में है, तो इतनी ठंडी हो जाती है कि लोगों को ट्रक में फायर डाल के डीजल को गर्म करना पड़ता है। ये जो फायर आप नहीं डालो तो डीजल गर्म नहीं होता है और ट्रक चालू नहीं होगी। पहले तो हम लोग बहुत चिंता कर रहे थे, अभी ये क्या हो गया एकदम। और जैसे आप नीचे आएंगे तो ऐसे मॉन्यूमेंट्स बहुत मिलेंगे, क्योंकि ये लेह और जम्मू एंड कश्मीर का पार्ट है, और श्रीनगर और कश्मीर के अंदर जो भी लड़ाई हुई वो लड़ाई का इसके पार्ट है, और ये सब वहाँ सोल्जरों के लिए मेमोरियल है। एक जमाने में 1989 तक ये कश्मीर का एक डल लेक है, और यहाँ लोग आराम से घूमते थे, आना जाना और कोई तकलीफ नहीं थी, और सब टूरिस्ट हो रहे थे। और फिर जो मिलिटेंसी चालू हुई तो उसकी ये बहुत बड़ी लड़ाई, और ये बहुत बड़े मिलिटेंट्स को सब भी मारे गए, पर उसके बाद ये कश्मीर इतना खतरनाक हो गया, और वो हिसाब से लद्दाख और सियाचेन ग्लेशियर जो काफ़ी चिंता के अंदर है। तो ये मैप में आप देखेंगे तो यहाँ से ये जो पूरी लाइन है लेफ्ट की, वो है लाइन ऑफ कंट्रोल। आप LSC और LC सब पढ़ते होंगे, ये पूरी लाइनें हैं वो यहाँ तक आती है, और उसके आगे फिर ये आ गया इंदिरा कॉल जो सियाचेन ग्लेशियर का हेड पे है, और ये काराकोरम पास, और यहाँ पे शास्गम वैली जो भी किसकी है अभी एग्जैक्ट पता नहीं चलता है, तो ओरिजिनली होना था कश्मीर का अपना स्टेट का, पर वो पाकिस्तान के पास गया, उसने चाइना को दे दिया, तो थोड़ा कॉम्प्लिकेशन है। और ये साइड पे पूरा अक्साई चीन है जो 62 की वॉर में चाइना ने अपने पास से ले लिया। तो अभी ऐसा कहते हैं कि द नेशन विच डज नॉट नो इज ज्योग्राफी इज कंडेम्ड बाय हिस्ट्री। एक जो कंट्री अपनी ज्योग्राफी नहीं जानती है कि भाई कहाँ पहाड़ है, कहाँ का क्या रास्ता है, उसको फिर हिस्टोरिकली बहुत तकलीफ होती है, क्योंकि आपको जो पहाड़ मालूम ही नहीं है कि कहाँ पर है, तो वहाँ से कोई ना कोई इन्वेडर आ सकता है और आपको कर ले। और पास में हम लोग ने इसे काफ़ी सहन किया है, तो वो हिसाब से अभी कुछ भी ऐसा नया जुना हो तो इंडिया हैज़ टू स्टैंड वेरी फर्म। तो ये काराकोरम में सबसे पहला ये कैरावेन चालू होता है ब्यूल्स का, अरे यू गो अगर अक्ताश पीक से वो बाजू, रास्ते रास्ते में काफ़ी मुश्किल भी होता है, टायर एंड ट्रावर्स और रोप पकड़ के ऐसे ऐसा सब निकलना पड़ता है। और हमारा था इंडिया और जापानीज की एक जॉइंट टीम थी, हम लोग जा रहे थे 2002 में, ये उसकी पूरी कहानी और उसके साइड में पूरा है। तो यहाँ एक मोनेस्ट्रिक में हम लोग बैठे हैं, और यहाँ से फिर अभी हमारा आना जाना सब चालू होगा। ये जो रास्ता हम लोग जा रहे हैं वह जोरावर सिंह एक का डोगरा जनरल था जम्मू का, वो काफ़ी आ गया था, ये एरिया सब अपने लिए एक डोगरा जनरल ने जीता, पहले वो जम्मू से चला रणजीत सिंह के एम्पायर के ये थे, और वहाँ से डोगरा पूरा ट्रूप्स आया लद्दाख, और लद्दाख से शोयक वैली को पार करते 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 वो लोग पहुँचे काराकोरम पास, और वहाँ से फिर वो वापस आया और ईस्टर्न लद्दाख में गया, और वहाँ पर वो जाते जाते काफ़ी अंदर पहुँचा। तो ये है पूरा रास्ता वो शोयक वैली का, जिसके साथ आजकल गलवन वैली का भी चल रहा है, वो इसी ऐसा टेरेन है पूरा, और इसी के अंदर से जोरावर सिंह भी अपना वो पूरा गया था। यहाँ पे एक शोयक नदी घड़ी घड़ी रेगुलरली क्रॉस करनी पड़ती है, तो जब जल्दी जाओ तो काफ़ी पानी ज़्यादा होता है, और आराम से जो गए तो कम, और इस हिसाब से पकड़ के सबको एक साथ निकलना पड़ता है। पर घोड़े को ऐसी कोई तकलीफ नहीं है,
घोड़े वाले अपने आराम से उसके निकल जाते हैं और बड़ा बड़ा कैरेवन चलता है कि यहाँ भी हमारे साथ भी समझो 60 घोड़े थे, कभी ऊपर कुछ नहीं मिलता है अपने को, चाय पानी नमक कुछ भी नहीं ऊपर, पूरा सब सामान गिनती करके ले जाना पड़ता है। और इसीलिए घोड़े का लोग बहुत प्रेम करते कि भाई घोड़ा है तो सब कुछ है, और इसी को किंग्स ऑफ काराकोरम कहते हैं कि भाई लड़ाख का जो राजा है वो ये घोड़े है, उसके बगैर आर्मी ना काम कर सके, ना हम लोग कोई काम कर सके, ना कोई लोकल कर सके। अब ये नक्शा में आप देखेंगे तो दहिनी ओर का जो रास्ता है ये पूरा अक्षय चीन का है, यहाँ जी पूरी ये जो आपको बॉर्डर दिख रही है ये अक्षय चीन की बॉर्डर है, और ये लाना किला करके पास है, और यहाँ ये सब एरिया चाइना ने इंडिया से 62 के वॉर में पूरा ले लिया। और यहाँ पे जो एक वैली थी वो गलवान वैली, उसको एक्सप्लोर करने वाले फर्स्ट थे ये गुलाम रसूल गलवान, उसी का नाम गलवान था, उसी के नाम से ये वैली का नाम रखा गया। बहुत ऐसा रेयर होता है कि कोई इंडियन एक्सप्लोरर है अपना ऐसा प्यून है उसके ऊपर करके ये वैली का नाम ऐसा रखा जाता है, तो वो गलवान साहब का वो रेयर है कि उसके नाम से ऐसी ये वैली का नाम रखा गया है। वो ये वैली के अंदर 2-3 बार वो गया था अलग अलग कर से, और इसके लिए पूरा है ही। तो ये है गलवान वैली जिसके अंदर आप देखते हो, और आप देखो कितना बड़ा स्टोन का पूरा है, और इसके अंदर कोई रास्ता नहीं, सब बनाना पड़ता है, और बीच के अंदर ये पूरी गलवान वैली निकल रही है, और यहाँ से जाना था इसी वैली में जाना और लड़ना काफ़ी मुश्किल है। और एक ज़माने में मंगोलिया से और कुबला खान और वो सब लोग जो थे जनरल्स, वो यहाँ से अपने को अटैक करके आते थे, तभी वो रास्ता नोन है चाइना से यहाँ तक का, और तभी ये टाइम का भी ये हुआ। तो जैसे गलवान वैली के आप बाहर आओ तो तुरंत वो ज़माने में लड़ाख किंग ने ये युर्गोलाक करके ये फोर्ट बनाया था, अभी तो टूट गया है, पर युर्गोलाक का फोर्ट में प्रोटेक्शन के लिए ये लोगों ने सब ये रखा था, ये वहाँ पर है। और इसी तरह ये एरिया के अंदर कहीं भी जाना हो तो आपको कहा जैसा घोड़े पे जाना पड़ता है म्यूल्स में, और ये म्यूल्स का कैरेवान कारवां कहते हैं, वो स्टोली चलता ही रहता है, और शाम को उसका ये पूरा आपको बोलो घोड़े की नाल कहते हैं तो हॉर्स शू वो काफ़ी चेंज करने पड़ते हैं, तो वो भी एक पूरा सिस्टम चलते हैं लोग का, ये घोड़ा का ये निकालो उसको नया डालो ये करो, और वो हिसाब से भी ये पूरा मेहनत का काम होता है, और बड़े डिसिप्लिन से लोग जाते हैं एक ही लाइन के अंदर, पर उसको रोकना मुश्किल है। उसके वो जो घोड़े पे बैठे हो तो आपसे वो नहीं रुकेगा, कुछ भी करो वो चलता ही रहेगा, जब तक वो लड़ाकी अपना म्यूलेटर नहीं आवे तब तक वो सुनेगा नहीं। तो ये लोग अपने को कहते हैं कि भाई आप कभी भी घोड़े से उतरना नहीं, नहीं घोड़ा भाग जाएगा और आप लड़ाख के बीच में ऐसे ही खड़े रह जाओगे, तो घोड़े के साथ साथ ही आपको बैठे रहना पड़ता है। ऊपर एक आर्मी का कैंप था चौंगताश करके, तो वहाँ पहुँचे तो एकदम ये स्टूडेंट गैस कैनिस्टर उन्होंने छोड़ा, क्या है तो कहीं अभी यहाँ एयर ड्रॉप आएगा, तो उसके पहले हवाई जहाज को ये साइन देने के लिए ये गैस लगाते हैं उसको पता चले, और घोड़े और सब आजू बाजू से भाग जाते हैं इसको देख के, उनको इतना पता चलता है। और बराबर 15 मिनट के बाद ये बड़ा एयर ड्रॉप आया, आप देखो तो ऊपर सब पैराशूट से काफ़ी माल घुल रहा है, और इसके अंदर अभी कोई कोई पैराशूट जो नहीं खिलेगा तो कम लगे बॉम्ब, लेकिन समझो केरोसिन का एक जेरिकेन है, और वो जेरिकेन का पैराशूट जो नहीं खुला तो बॉम्ब की तरह नीचे आके गिरेगा ढाड़ और फटेगा। तो वो हिसाब से घोड़े को हमको आदमियों को कैंप को सबको अलग रहना पड़ता है कि कहीं पैराशूट के अंदर कोई हादसा नहीं हो जाए पूरा। और नदियां बटने के लिए घोड़ा भी सबसे अच्छा रहता है, उसके ऊपर जो बैठ गए तो बराबर आपको लेके जाता है, और उसको इतना मालूम रहता है कि जो वहां पे नीचे गड़बड़ी होगी या तो खोल होगा तो जाएगा ही नहीं वो, उसको एनिमल को इतनी बड़ी सेंस होती है कि वो आगे पाँव ही नहीं रखेगा। वहां पे कैंपिंग जब करते हैं बीच में तो कभी कभी ऐसा पानी की जगह रहती है, क्योंकि नदी का पानी तो नहीं पिया जाता है, गंदा होता है। तो ये है सुल्तान चुचकू करके एक जगह है, तो वहां पे रहो और इतना अच्छा पानी है ये पीने को, और इसके बाजू में ये कैंप लगा के आपको रहना पड़ता है और पानी की वजह से रहना है। और फिर पहुंचे देपसांग प्लेटो, उसका नाम ही है देपसांग यानी रेड प्लेटो, क्योंकि इवनिंग को आप देखो तो माटी पूरी रेड हो जाती है। और यहाँ पे आर्मी ने एक छोटा सा रास्ता बनाया है और जीप है, पर पुराने जमाने में यहाँ 18 किलोमीटर का लॉन्ग प्लेटो है, और इधर कोई मार्किंग नहीं, राइट जाओ लेफ्ट जाओ सब एक ही सरीका दिखता है। तो वो हिसाब से उस जमाने में जो म्यूल मर जाते थे घोड़े, उसका वो लोग बोन लगा के उसका रास्ता पूरा बनाया था। तो
उसको इसको स्केलेटन ट्रेल कहते हैं, हड्डियों की ट्रेल। अभी तो वो हड्डियों का बन हो गया, पर इसलिए ये जेरिकेन लगाए हैं और इसको अभी जेरिकेन ट्रेल कहते हैं। और यहाँ पे बीच में एक आर्मी का कैंप है, लास्ट कैंप इंडिया का, ट्रैक जंक्शन। तो यहाँ पे तीन चार ट्रैक्स मिलते हैं, एक चाइना से आते हैं, एक अपना नीचे से, सब मिला के ये पूरा ट्रैक जंक्शन का कैंप है। पर आप सोचो कि इतनी छोटी सी जगह से, इतना छोटा सा कैंप से इंडिया और चाइना की इतनी बड़ी कंट्री है, उसका ये पूरा यू नो बाउंड्री वाला डिफाइन होता है। और फिर आगे बढ़ो तो ये बड़ा एरिया आता है कॉल्ड डीबीओ, डेवलप बेग ओल्डी। इट्स अ वेरी फेमस प्लेस और अभी तो वहाँ पे काफ़ी डिफेंस का पूरा एस्टेब्लिशमेंट और पूरा डिफेंस वाले कर रहे हैं। बट बीच में नदी जो है चिपचैप रिवर, उसके अंदर भी कभी कभी गाड़ियाँ भी फंस जाती हैं, घोड़े भी फंस जाते हैं, क्योंकि ये ग्रामी उसका चिपचैप जो चुपचाप नदियाँ घूमती हैं उसका है, कभी इतनी फास्ट चलती है और नीचे रहती है पर आपको बाहर से पता नहीं चले ये नदी में किसी तरह का भी आपको तकलीफ है। हमारे साथ था एक हमारा फ्रेंड कैवान मिस्त्री, मुंबई का लड़का था और काफ़ी मेरे साथ भी घुमा था अलग अलग जगह पे। तो वो भी ये शोयोक रिवर में आया और एक जैसा ऐसी आई कि हम लोग को शोयोक नदी क्रॉस करने की, तो हम लोग ने चार लोगों ने मीनो हाथ मिला के उसी तरह से क्रॉस किया। तो उसमें आगे वाला पहला जो हमारा एक पोर्टर था डांसिंग, वो फिसल गया। तो वह फिसला तो फिर साथ में हम लोग भी सब गिरे, बट मैं और एक दूसरे हमारे फ्रेंड थे उसे, हम लोग तो तैर के बाहर आ गए, अपने कैवान गिरा और उसको पत्थर लग गया सर में, तो इंस्टेंटली डाइड पत्थर से। और फिर उसका बॉडी शॉक में नीचे गया, फिर हम लोग नीचे जाके उसको ढूंढ के वापस लाए। तो ये शॉक रिवर का नाम ही शॉक, वर्ड मीन्स के डेथ, रिवर ऑफ डेथ, क्योंकि इतनी फास्ट चलती है और इसमें कुछ भी छोटा मोटा भी गड़बड़ी हो गया तो आदमी को खींच के ले जाती है। तो वी लर्न द हार्ड वे, हमारा एक काफ़ी जिगरी दोस्त कैवान मिस्त्री वहाँ पे मारा गया। और ये जहाँ पे ये पोलू करके जगह है, यहाँ के शेल्टर है, आर्मी का कैंप भी है, और उसी जगह पे बाजू में हम लोग ने ये उसके लिए एक मेमोरियल छोटा सा रख दिया है सीमेंट में, मेमोरी ऑफ माउंटेनियर कैवान मिस्त्री। तो अभी होपफुली हजारों 200-500 साल तक तो उसका नाम यहाँ पे रहेगा, इसको इम्प्रूव करना पड़ेगा और रिपेयर, परंतु मेरे ख्याल से वो रहेगा ही शायद। फिर वहाँ से आप आगे जाओ तो वैली एकदम अगेन फ्लैट ही फ्लैट है, और उसमें ये जो पीक आपको दिख रही है उसके राइट साइड में काराकोरम पास है, KKP आर्मी वाले उसको बोलते हैं। और ये काराकोरम पास से ऐसा है कि जिसके नाम से पूरा वो एरिया का नाम, आखिर रेंज काराकोरम रेंज, हिमालय और काराकोरम कहते हो, ये पास के ऊपर से पड़ा है। और यहाँ पे हम लोग खड़े हैं, जब देखो आप पीछे भी कुछ नहीं है, व्यू भी कुछ नहीं है, और काफ़ी ऐसे ही जगह है, परंतु बहुत हिस्टोरिक और फेमस प्लेस है। तो वो हिसाब से इतना बड़ा नाम और उसके होने से भी इसमें जाना होता है। और वहाँ पे एक ये बोन का स्ट्रक्चर बनाया है, दैट इज सपोज टू बी द बाउंड्री, इसके राइट साइड में चाइना, लेफ्ट साइड में इंडिया, और ये दोनों इसको ये रिस्पेक्ट करते हैं और दोनों साइड से आ जाते हैं। पर इतनी बड़ा नाम और पास के ऊपर इतनी छोटी सी बाउंड्री होती है, और खाली इंडियन आर्मी इसको विजिट करती है, चाइनीज आर्मी विजिट करती है पेट्रोल, और उसके ज़्यादा नहीं होता है। अभी हम लोग गए तभी हमारे साथ जो आर्मी का ऑफिसर थे, उन्होंने ये छोटी सी आइटम रखी वहाँ पे, फ्रूटी और जूस और मैगजीन एज अ गिफ्ट टू चाइनीज, ठीक है। वो चाइनीज सोल्जर दोपहर और शाम को आएंगे और ये सब लेके जाएंगे और हमारे लिए कुछ छोड़ के जाएगा। ऐसे इसी तरह के हमारी लेन देन चलती है। और किसी तरह का बॉर्डर पे तो ऊपर से ऑर्डर नहीं आया तब तक कोई धमेल नहीं होती है, तो सब सेंट्री लोग एक दूसरे के साथ पूरे दोस्ती से और शांति से रहते हैं, पर आमने सामने कभी होता नहीं, और हुआ तो भी अभी तो फायरिंग कुछ नहीं होता है। मतलब तो ये एरिया के अंदर आप चलो तो ऐसे मॉन्यूमेंट्स बहुत मिलते हैं, फ्लैट ग्रेव्स जो दबाई हुई है। तो भाई यहाँ 62 वॉर में जब इंडिया और चाइना की लड़ाई हुई तभी ये देपसांग एरिया में बहुत इंडियन सोल्जर्स मारे गए, क्योंकि जहाँ भी थे अपने पास वो टाइम कुछ खाना पीना नहीं था, कपड़े नहीं थे, और चाइनीज भी बहुत बड़े बड़े जोर से आए, इतने लोग मारे गए थे। ऐसी ग्रेव्स भी बहुत है, फिर बाद में आर्मी ने जाके हर एक को अपना अपना वो ग्रेव दबाने के बाद उसको अच्छा किया है। फिर यहाँ से हम लोग चढ़ गए ऊपर, एक कॉल इटालिया करके है जगह, तो जो उसका वहाँ पे ऊपर पहुँच गए, ये कॉल इटालिया एकदम इसकी वेस्ट में है, और यहाँ से दूसरी बाजू आप उतरते हो सियाचन ग्लेशियर में, न्यूब्रा और ये श्योक के बीच में कॉल इटालिया एकदम ये बड़ा पास है। तो हम लोगों की कॉल इटालिया के ऊपर कैंप लगाया, तो
वहां से काफी सामान लेके हमको अंदर जाना था और वहां पे वो तिरामशेर राइस प्लेटों में पहुंचना था, तो वो हिसाब से ये कॉल इटालिया का कभी कुछ जाने को वहां पर हम लोग बैठ गए। उसकी वो बाजू इससे बड़ा ग्लेशियर और काफी आना जाना सब होता रहता है, तो उसके हिसाब से ये खतरनाक रूप था। फिर नीचे आके हम लोग ने तेराम शहर ग्लेशियर में एक कैंप लगाया, पीछे पीक है वो लक्ष्मी पीक है, वो भी अभी तक कोई चढ़ा नहीं गया और वो काफी ब्यूटीफुल पीक है और काफी पॉसिबल भी है चढ़ना, तो ये पूरा सियाचिन ग्लेशियर की आइटम है। तो यहाँ पे हम लोग रास्ते में पहले एक हम लोग ने पीक अटेम्प्ट किया और चढ़ गए वो पद्मनाभ करके 7030 मीटर, 7030 मीटर यानी कि अबाउट 23,000 फीट के आसपास। तो वो पीक के अंदर हम लोग ने टर्न बाय टर्न रोप लगाया, फिक्स रोप किया और ऊपर चढ़े और तेराम शहर प्लेटो के अंदर ये था। तो वहाँ पे भी काफी एक वीक हमको लगा टोटली ये पीक चढ़ने के लिए और उसका ये बैठ के ये पूरा हो रहा है। ऊपर ऊपर जाते भी काफी एक्सपोज था पूरा रास्ता और ये ठंडा, और अब मेन तो इसमें रिमोटनेस देखना है कि हम ऑलरेडी 12-15 दिन चल के आए हैं और 12-15 दिन कहीं नहीं जा सकते, तो यहाँ पे पूरा इतना संभाल के चढ़ना पड़ता है। तो कुछ भी जो तकलीफ हुई और गिर गए कि एक्सीडेंट हुआ तो फिर मुश्किल है यहाँ से रेस्क्यू करना। और समिट के पास तो बहुत ही वो स्टीप था, तो हमारे साथ वो दो जापानीज दो इंडियन और ऊपर पहुंचे और ये हिरोशी सकाई करके जापान का एक बड़ा लीडर, तो हमारा नवांग मेरा लड़के का फोटो के साथ ऊपर खड़ा है। तो इसी तरह ये पिक का हम लोग ने फर्स्ट असेंट किया और वहां से हम लोग ने देखा तो बाजू में जो बड़ी बड़ी पीक्स थे उसके ऊपर से ऐसे हेलीकॉप्टर वो भी घूम रहे थे, क्योंकि ये बाजू सियाचिन ग्लेशियर है और ये सियाचिन ग्लेशियर का ये पूरा एरिया यहाँ से आपको निकलना है हमको। तो नीचे आओ तो फिर सियाचिन ग्लेशियर है, वहां का ये स्नाउट है जहाँ से सियाचिन ग्लेशियर खत्म हो गया, पानी निकलता है न्यूब्रा का, तो ये वो जगह वो स्नाउट है, तो वो जगह पे ये पूरा बनाया हुआ 12,000 फीट की और वहां पे हम लोग पहुंचे। तो इतनी लंबी अबाउट 90 किलोमीटर की वॉकिंग करो तो ग्लेशियर है और यहाँ से जो स्नाउट से माउथ से पानी निकलता है न्यूब्रा रिवर, तो पूरा पानी इतनी जगह से पूरा निकल के आता है और पूरा फुल जोश में, तो यहाँ पे आपको क्रॉस करना या तो फिर नजदीक जाना भी इतना एडवाइजेबल नहीं है। तो मैंने कहा ऐसे सियाचिन की एक खासियत है तो वहां पे रोजेस खिलते हैं, इतने एकदम बीच के रॉक्स के बीच में ग्लेशियर के ऊपर ग्लेशियर की साइड में कोई कोई भी जगह आप देखो तो वाइल्ड रोजेस, और कभी कभी बहुत ही वाइल्ड रोजेस होते हैं, तो विच इज यूनिक है, नेचर की एक बड़ी कमाल है। जो रोजेस जो नीचे गार्डन में होते हैं और बड़े होते हैं वो यहाँ पे आपको पूरी जगह पे पूरा दिखता है, तो ये रोजेस का ये है। और वहां पे कभी कभी ये जाओ तो ये पूरा आपको ये भी बाल्टी का इंस्क्रिप्शन मिले, पुराने जमाने में जो लोग आते थे जाते थे ये उसका पूरा ये इंस्क्रिप्शन भी होता है कि भाई लिख के गए क्या है क्या है, और आजकल भी काफी देखो मिलते हैं। और कभी कभी ग्लेशियर में चलते चलते भी ऐसे रोजेस के प्लांट मिल जाते हैं आपको, तो ये रोजेस के प्लांट भी एकदम बड़े यूनिक चीज है दोनों, और एकदम ये सियाचिन ग्लेशियर की एक खासियत है। नाउ सियाचिन ग्लेशियर सबसे पहले पहुंचने के लिए 1883 में सर फ्रांसिस यंग हस्बैंड, ये जिसका फोटो है, उनको ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भेजा कि भाई सियाचिन और नॉर्थ ऑफ सियाचिन में जितनी भी माउंटेन रेंजेस है आप उसको जाके थोड़ा सर्वे कीजिए। तो वो हिसाब से वो निकले वहां से और उसने पूरा वो काराकोरम का रास्ता करके ऊपर पहुंचे और ही वॉज एक वेरी फेमस एक्सप्लोरर। वापिस आते टाइम ही डिसाइडेड टू कम बाय मुश्ताक पास, एक अनदर वेल नोन पास है जो काफी डिफिकल्ट है करी नाख्यू। तो देन एज ए रिजल्ट वहां से वो तुर्दी खोल करके अपना वो करके लेके आया और उसके साथ वो आने के मुश्ताक पास से बड़ी डिफिकल्टी से वो पूरी आया और वहां से पहुंचा तो उसने देखा सामने सियाचिन ग्लेशियर का यह नॉर्थ प्लेस है, यहाँ इंदिरा कॉल जो कहते हैं वो यहाँ पर है और वो इंदिरा कॉल के पास वो पूरा पहुंचा। अब ये जो आपको पूरा दिख रहा है ये वर्म पूरा सैटेलाइट मैप है जो यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये नीचे से सियाचिन ग्लेशियर चालू होती है और यहाँ पे ऊपर ये इंदिरा कॉल है और यहाँ पे वो काराकोरम पास है और ये जो साइड के है सालतोरो रेंज, पूरी इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई वो सब यहाँ से हो रही है।
तो ये पूरा एक पूरा एरिया है और यंग हस्बैंड ने एक्सप्लोरेशन करके यहाँ तक पहुंचा और फिर यहाँ से वो वापस वहां से घूम के आया। तो सियाचिन ग्लेशियर 1883 से फर्स्ट टाइम वो जाया गया था। उसके बाद फिर आए डॉक्टर टॉम लॉन्गस्टाफ, जो द ब्रिटिश डॉक्टर, जो उसको एक्सप्लोरेशन में वो बहुत रस था, तो वो भी यहाँ पे वो पहुंचा और उसने 2-3 साल से यंग हस्बैंड से बात करके पूरा यहाँ आया था। तो पहले वो आया जो आज पाकिस्तान का एरिया है बिलाफोंडला, तो वहां से आया और उसने ये देखा कि ये बिलाफोंड ग्लेशियर और बिलाफोंड का पास ये है। आजकल तो अभी ये आना इधर पॉसिबल नहीं है क्योंकि बेसिकली ये पे आजकल तो पाकिस्तान के एरिया है और पाकिस्तान का यहाँ पे फोर्सेस भी बहुत चलते हैं। फिर पास में पहुंच के उसने देखा तो सामने ये जो पीक दिख रही है जंक्शन पीक और तेराम कांगरी, वो यहाँ पे पूरी थी। तो वो देखने के बाद वो वापस गया नीचे और घूम फिर के न्यूबरा से वापस ऊपर आया। तो आया तो उसने फिर वही पीक सब देखी वहां से, तो उसने ऐसा कंक्लूड किया कि ये बिलाफोंडला सियाचिन का हेड नहीं है पर सियाचिन ग्लेशियर इससे भी आगे जाती है, दैट इज जो यंग हस्बैंड कह रहे थे वही टाइप का था। उसके बाद फिर आया एक बुलक वर्कमैन करके अमेरिकन कपल, तो उसने भी सियाचिन ग्लेशियर पे उसने भी काफी घूमे इधर उधर और उसकी वजह से भी सियाचिन का काफी नाम हुआ। ये जो बुलक वर्कमैन थी वो एकदम लेडीज के राइट्स के लिए लड़ने वाली थी, अपने वो जमाने में अमेरिका और वेस्टर्न यूरोप में कहीं भी वुमन को वोट करना नहीं मिलता था इलेक्शन के अंदर। एज अ रिजल्ट वो हमेशा अपने पास वो पोस्टर लेके चलती थी वोट्स फॉर वुमन, और एकदम टिपिकल वुमन की तरह स्कर्ट टोपी और स्कार्फ और सब पहनती चलती थी। तो सियाचिन में भी कोई भी पीक कहाँ भी पहुंची तो ये ऐसे लगा कि वोट फॉर वुमन का अपना वहां पे ओला लगाती थी कागज पर, ऑफकोर्स वो तो सब उड़ जाएंगे बट बेसिकली उसको इतना उसमें था। तो ये यहाँ पे वो पहुंची इंदिरा कॉल, जो आज इंडिया का नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है, और उसी ने ये नाम दिया कि मैं ये नाम इसको इंदिरा कॉल नाम देती हूँ। और इंदिरा कॉल नाम उसने दिया था फ्रॉम गॉडेस लक्ष्मी, ये लक्ष्मी जी का दूसरा नाम है, इसको इंदिरा गांधी के साथ कोई लेना देना नहीं है, जो बाजू में बाद में ऐसे लगा शायद इंदिरा गांधी पे नाम है पर ये पूरा लक्ष्मी के नाम से इसको इंदिरा कॉल कहा गया। फिर उसके आने का 10-12 साल के बाद 1910 और 12 के बाद अबाउट 20-25 साल तक कोई यहाँ पे नहीं आया एक्सेप्ट छोटी छोटी कोई पार्टियां आती गई। और ये कर्नल रिंचिन है, उसको महावीर चक्र 2 बार मिला है, वो 47 की लड़ाई में एकदम यंग बॉय वो लड़े तो उसको महावीर चक्र मिला। और फिर 71 वॉर में भी ये काराकोरम के एरिया में उसने काफी लड़ाई की और उसको भी उसके लिए महावीर चक्र मिला, तो इज अ फेमस मैन और उसने ये वॉर के अंदर उसने काफी किया। आफ्टर 1971 की बांग्लादेश की लड़ाई के बाद भारत के पास अब 80,000 पाकिस्तान के सोल्जर्स था प्रिजनर्स ऑफ वॉर। तो वो टाइम ने जो उसके प्राइम मिनिस्टर जुल्फिकार अली भुट्टो, तो भुट्टो ने इंदिरा गांधी ने दिल्ली में बुलाया कि आप आके हमारे साथ एग्रीमेंट सही करो, और उसको शिमला ले गई। तो जो शिमला एग्रीमेंट कहते हैं जो 1972 में साइन हुआ वो डन बाय भुट्टो एंड इंदिरा गांधी एट शिमला। तो इसमें कहते हैं कि बिकॉज अपने पास इतने सोल्जर्स थे तो सेक्रेटरी लोगों ने कहा कि भाई आप भुट्टो जी को कहो कि भाई हमारे साथ पूरा ही सियाचिन का भी समझौता कर लो, नहीं तो ये कुछ सोल्जर हम वापस नहीं देंगे। पर तो भुट्टो जनाब होशियार थे तो उसने कहा कि भाई देखो मैं तो पाकिस्तान में 20 साल के बाद पहला सिविलियन प्राइम मिनिस्टर हूँ, मेरे पहले तो सब आर्मी वाले ही थे, मैं इसी तरह का जो ऐसा कुछ भी सही करूंगा तो ये आर्मी वहां जाके मुझे पकड़ लेगी और मुझे डिथ्रोन कर देगी और आपका शिमला एग्रीमेंट रहेगा नहीं कुछ भी रहेगा। और उसने कहा कि आप मुझ पे भरोसा कीजिए, हम ये सब बाद में करेंगे। तो मिसेस गांधी ने जाने दिया और ये सही करने के पहले पूछा कि वी एग्री टू डू दिस एट अ लेटर डेट, और भुट्टो ने कहा आप मुझ पे भरोसा कीजिए। तो एग्रीमेंट का सही हो गया और मैटर वहाँ पे ख़त्म हो गई, सोल्जर्स को सब वापस भेजे गए, परंतु भुट्टो का भरोसा को ज़्यादा लंबा टिका नहीं। उसके बाद 1-2 साल में ही वो यूनाइटेड नेशंस में जाके उसने एक प्रख्यात उसकी फेमस स्पीच है वो दी कि मैं भारत के साथ 1,000 साल तक का जिहाद करूँगा और उसको 1 इंच कश्मीर की कभी नहीं दूंगा। और वो हिसाब से पूरी ये शिमला एग्रीमेंट के बाद इंडिया पाकिस्तान का वही हाल रहा। फिर
नाउ ये पूरा था एक शिमला एग्रीमेंट में ये पूरा सब डिसाइड किया गया था, ये जो लाल लाइन है वो अपनी LSE उसको करके यहाँ पे लाए, और ये जो फाइनल जो पॉइंट था उसके उसका कहते हैं NJ 9842, ये पूरा है अपना ग्रिड रेफरेंस NJ 9842, और दिस वॉज वॉट वॉज साइन। और इसके आगे का रास्ता किसी को मालूम नहीं था, तो एग्रीमेंट में ऐसा लिखा गया कि इट फॉलोज देन नॉर्थ टू द ग्लेशियर, पर कौन सी ग्लेशियर वो लिखा नहीं गया, वेदर इंदिरा ग्लेशियर और कौन सी ग्लेशियर। तो एज अ रिजल्ट ये एक कॉन्ट्रोवर्सी बाकी रह गई, इसका आगे का लाइन कहाँ पे है। तो इसके सामने देन पाकिस्तान ने 1978 से जैपनीज और फॉरेन एक्सपीडिशन को सियाचिन ग्लेशियर अपने एरिया से छोड़ना चालू कर दिया। उसने जैपनीज को इन्वाइट किया और वहाँ से उसको भेजा, तो ये पाकिस्तान का दानसम है, पाकिस्तान का है, और वहाँ से बिलाफोंडला कट के वो लोग ग्लेशियर के ऊपर आएंगे और फिर इंडियन एरिया के अंदर अपना एक दो पीक चढ़ेंगे। तो वो पूरा उसने एक्सपीडिशन जो फॉरेन का आगे किया, और उसके लिए से ऐसा कहने का ऐसा मतलब था टू क्रिएट अ डिफेक्टो कंट्रोल, के भाई दुनिया हमारा सुनती है, दुनिया ऐसा मानती है कि सियाचिन ग्लेशियर हमारा है और तभी यहाँ हमारे लोग से आ रहे हैं और आपको कुछ भी मिलेगा नहीं। परंतु मेन थिंग वो था कि जो इतना भी जो फॉरेन एक्सपीडिशन आते थे उसके साथ पाकिस्तान का लायजन ऑफिसर आता था, और कोई भी समिट और कोई भी जगह पे आप नीचे देख सकते हो तो जापान है तो जापान का फ्लैग और साथ में पाकिस्तान का फ्लैग रहता था, तो उसी हिसाब से वो पूरा हो रहा था। और कोई भी समिट पर चढ़े तो पाकिस्तान का आर्मी ऑफिसर भी वो समिट चढ़ता था, और वहाँ पर भी ऊपर भी पाकिस्तान का फ्लैग और इसका फ्लैग भी पूरा दिया जाता था। इसके बीच में इंडिया ने भी ऐसे एक दो एक्सपीडिशन भेजे 1978 में और 1981 में, दो एक्सपीडिशन जो लेड बाय कर्नल कुमार, तो वो भी वहाँ पे गए और उन्होंने भी ये बड़ा पूरा पूरा एरिया का पूरा सर्वे किया। और पाकिस्तान साइड से 18 ऐसे एक्सपीडिशन आए 78 से लेकर 83 में, काफ़ी लोग को आने दिया। तो ये उसका ये पूरा जो था वो अभी वो पता नहीं चलता है। तो इस तरह से पूरा एक ग्लेशियर था, और सडनली फिर पाकिस्तान से ऐसे मैप्स आने लगे, ये जो अपने नीचे से 9842 वहाँ से लाइन दौड़ करके काराकोरम पास तक उसने अपना एक क्लेम कर दिया, जो ऊपर का जितना भी एरिया है सियाचिन ऐसे फोर लोग का है। उसने नक्शे के ऊपर ये पूरा चालू किया और नक्शे के ऊपर से अपने अपना वो कम्प्लीटली उसने एनफोर्स करने लगे। तो दिस वॉज द पॉइंट ऑफ नो रिटर्न लड़ाई। बट 83 में पाकिस्तान ने अगेन एक्सपीडिशन को भेजा कि जो लेफ्ट में बिलाफोंडला है और वहाँ से येलो है, और वहाँ सियाचिन ग्लेशियर टॉप करके रिमो ग्लेशियर में आके जैपनीज एक्सपीडिशन एक पीक चढ़े। वो जो जैपनीज चढ़ जाते हैं तो फिर यहाँ से लेके गलवान वैली और काराकोरम पास दोनों नज़दीक है और दोनों एरिया एक साथ लिंक हो जाते हैं। तो ये एक्सपीडिशन को फिर प्रिवेंट करने के लिए 13 अप्रैल 1983 द डे ऑफ बैसाखी इंडियन आर्मी बिलाफोंडला और ये लैंड पे ग्लेशियर पे लैंड हुए और उन्होंने जैपनीज एक्सपीडिशन को रोक दिया, और ये हाई ऑल्टीट्यूड वॉर जो 25 साल तक चला उस दिन से स्टार्ट हो गया। इट वॉज मोर ऑफ आर्टिलरी बैटल, बड़े बड़े गन्स वहाँ लगाए गए थे, बफोर और काफ़ी बड़े बड़े गन्स और पूरी आइटम फायरिंग से ही चल रही थी। और ये जब बैटरीज कम्प्लीटली खुलते हैं तो अपने को भी काफ़ी उसमें एकदम धमाल और आवाज़ हो जाती है, परंतु ये एरिया और ये स्पेशल गन्स थे कि जिसको इतने पहाड़ियाँ नज़दीक थी तो उसको क्लियर करने के लिए इंडिया को भी वेरी पावरफुल बंदूकों की ज़रूरत थी। वो हिसाब से पूरा हुआ। मिसेस इंदिरा गांधी इंडिया के प्राइम मिनिस्टर भी अप्रैल 1983 में चालू हुआ, और उसके बाद फिर यहाँ एक बार आए, उसको विजिट भी करके गए, और उसके बाद तो एक साल के अंदर उनकी तो हत्या हो गई बाय एसेसिनेशन। तो जो उसने वॉर चालू किया था वो फिर आगे ही चालू ही रहा। फिर इंडिया ने भी डिसाइड किया 1985 में कि हम एक एक्सपीडिशन ब्रिटिश के साथ भेजेंगे, ब्रिटिश और इंडियन ज्वाइंट टीम, जैसे पाकिस्तान ने किया था ऐसे हम लोग भी भेजेंगे। तो वो एक्सपीडिशन हमारा था, हम लोग बम्बई से थे, मैं और ये मेरे दो फ्रेंड हैं बोगा जी बोगा और मुस्लिम कॉन्ट्रैक्टर, और ये देव विल्किंसन। तो हम लोग वो एक्सपीडिशन के लीडर था, मैं हम लोग पहुँचे वहाँ। तो ये ऐसा ही था कि भाई जैसे पाकिस्तान ने भेजा तो जब आप फॉरेनर को जाना दो तो हमारे यहाँ से भी आएगा। तो इट वॉज बोथ वेज का एक्सपीडिशन का था, और हम लोग यहाँ से पहुँचे, हम लोग को भी काफ़ी
दिक्कतें आई, काफी आर्मी का लड़ाई बहुत चल रही थी, तो लायजन ऑफिसर भी हमारे साथ था, तो उसके लिए पूरा हमको ये करके वहां से आगे बढ़ना पड़ा। बट ब्रिटिश क्लाइंबर भी बहुत अच्छे लोग थे, सब वो विक्टर सॉन्डर्स एंड वेनाबल्स और सब बहुत आज तो बहुत फेमस लोग हैं, तो वो भी हम लोग ने सब साथ में होके ये पूरा ये एक्सपीडिशन बढ़ाया। तो ग्लेशियर था सियाचिन ग्लेशियर, वहाँ लड़ाई भी बहुत चालू थी, तो ग्लेशियर भी बहुत खराब हालत में था, तो वो हिसाब से भी हम लोग को काफ़ी संभल के और लड़ाकी पोर्टल्स का धीरे धीरे आगे बढ़ना हुआ पूरा। तो ग्लेशियर में अंदर गए तो तेरोंग वैली में ये सब कम्प्लीटली फ्लैट एरिया, तो इसको चलने के लिए भी बहुत अच्छा हो गया। और ये टर्न करते करते हम लोग यहाँ बराबर पहुँचे रिमो पीक के पास। ये वही रिमो पीक है कि जहाँ पाकिस्तान ने जापानीज को आने के लिए परमिशन दी थी और लोग नहीं आ सके, और तभी हम लोग ने ये रिमो पीक सिलेक्ट की एज अ थम्स अप टू जापानीज एंड पाकिस्तान के, आप यहाँ नहीं आ सके, हम लोग इंडिया से आ गए। ये लेफ्ट में है वो रिमो की थर्ड पीक है, थ्री पीक विच वो हम लोग चढ़ गए। और ये रिमो की जो मेन पीक है उसमें से यहाँ से ये वैली रूट के ऊपर चढ़ते चढ़ते बहुत खतरनाक रूट से ये लोग ऊपर गए हमारे व्यक्ति, और यहाँ पे बैठ के जब वो अपना कैंपिंग के लिए जगह बना रहे थे तो वो टाइम वो रुकसेक को अटैच करना भूल गया, स्टीफन वेनाबल, तो रुकसेक गिर गई और सब सामान उसमें चला गया। तो बड़ी मुश्किल से जान का जोखम करके हाथ से लगा के आईएसएस के बिगड़ क्रेम्पोन के बिगड़ धीरे धीरे करके लोग दो दिन में नीचे पहुंचे, परंतु पीक में जाना रुक गया। तो इस तरह से ऊपर से भी लोग ने, मैं ये जो फोटो देखा कि तेराम शहर आइस प्लेटो और तेराम शहर के आजू बाजू ये पूरा पीक्स लगी हुई है और वो पीक के अंदर पूरा हम लोग ये देख सकते हैं। फिर वहां से सदर ग्लेशियर के अंदर जो है ये भी एक पूरा लॉन्ग आर्क है, और वहां पे जाके हम लोग पहुंचे तेरोंग कॉल पे। और यहाँ नीचे देख सकते हो कि तेरोंग कॉल से जब नीचे उतरो तो यहाँ नीचे आ रही है शोयोक रिवर, और ये वहां से शोयोक रिवर के बाजू में ही है गलवान वैली। तो आप जो गलवान को इतना डिफेंड ना करो तो वहां से भी लोग शायद चाइनीज यहाँ भी आ सकते हैं, तो वो हिसाब से जो है वहीं पे लड़ना और उनको रोकना बड़ा जरूरी है, नतर सियाचिन ग्लेशियर और पाकिस्तान का और चाइना का मिल जाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। वापिस आते टाइम रिवर के अंदर पूरा फ्लड्स आया था, और वो फ्लड्स के अंदर इतना नदी क्रॉस करना मुश्किल था, तो उसी के साथ में हम लोगों ने रस्सी लगा के ऊपर से ट्रैवर्स करके रॉक के ऊपर से पूरा सामान बाहर निकाला, और ये भी कभी बहुत मेहनत का काम था और डेंजरस भी बहुत था। तो ये था हमारा 85 में, और उसके बाद में दो चार बार गया सियाचिन, और फाइनली 1998 में हम लोग आए, तो पूरा ग्लेशियर टपके इंदिरा कॉल पे ऊपर ये पहुंचने के लिए। तो इसके लिए पूरा हमारा टीम था, बम्बई से हम लोग इंजीनियर थे पूरे, और वहाँ पे आए। तो जब सियाचिन बेस कैंप पे पहुंचे तो वहीं ये दिख रहा है सियाचिन का ये पूरा ग्लेशियर का मोराइन, इतना बड़ा है, इतना हाई है, 3 किलोमीटर तो चौड़ा है, और ऐसा नैनी तो अबाउट 1000-1500 फीट ऊपर है, तो कोई भी ग्लेशियर ना इतनी हम लोग ने कभी देखी नहीं है, पर ये बड़ा एक खतरनाक जगह है पूरी। और अगेन वहाँ पे उसका रोजिस है, और वो रोजिस के ऊपर से पूरा ये सियाचिन का नाम होता है। वहाँ पे चलता है सियाचिन बैटल स्कूल, तो यहाँ पूरी वो लड़ाई के लिए ट्रेनिंग देते हैं, बिकॉज सोल्जर लड़ाई में बहुत होशियार होगा पर उसको माउंटेनियरिंग में कोई इतना नहीं ज्ञान होता है, तो उनको ये सिखाने के लिए पूरा सियाचिन बैटल स्कूल चलता है, और 3 वीक तक इसको पूरा यहाँ पर ट्रेनिंग दिया जाता है। और यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि भाई नो एनिमी कैन डेयर, जब JKLIs जम्मू एंड कश्मीर लाइक इन्फेंट्री ज्योर, एकदम एनिमी के साथ लड़ने के लिए तैयारी। इतना तो जोश तो है, पर जोश के पीछे कीमत भी चुकानी पड़ती है, क्योंकि तो यहाँ पे ये जो है वॉल सियाचिन का मार्टियर्स वॉल, इसके अंदर 3 लाइन में नाम लिखे हैं कितने कितने लोग मर गए, उसका नेम और रैंक और नंबर। और ये पहले था 1985 में मैं गया था अभी, और 2002 में मैं गया था अभी, इसकी 5 वॉल थी, तो 5 वॉल पे 3-3 कॉलम में पूरा नाम लिखा गया है, तो वो हिसाब से ये कम्प्लीटली ह्यूमन कॉस्ट भी है बहुत है जगह है, और कमिटिंग कॉस्ट भी बहुत है, इसलिए सियाचिन वॉर के अंदर भी बहुत ध्यान घुमानी पड़ती है। और यहाँ पे आप देखो तो क्रिमेशन के लिए भी कॉन्स्टेंटली वर्क चालू रहता है, वो जमाने में वो लोग बॉडी घर में नहीं भेजते थे। और यहाँ से जो सियाचिन ग्लेशियर में ऊपर जाते हैं तो
तो हर एक बटालियन अपने इसे एक आर्क बनाता है और ये आर्क के अंदर से वो लोग होके सब जाते हैं, तो ये थोड़ा एकदम सीरियस मामला हो जाता है, बिकॉज जो भी सोल्जर्स ऊपर जा रहे हैं वो जानते हैं कि सब लोग इसमें से वापस नहीं आएंगे, कोई ऊपर मर जाएगा, किसी का पाँव कटेगा, किसी के हेलीकॉप्टर में बीमारी से ले जाएंगे, तो ये भी कम बहुत इमोशनल हो जाते हैं कि भाई इसके अंदर से अभी तो जाना है तो देखो फिर क्या होता है। और ऊपर पहाड़ के अंदर वो जो आपको पीछे दिख रहा है वहाँ पे गुफा में लोग अपना मंदिर बनाया है, तो पूरा सियाचिन का ड्रेस पहन के ऊपर जाने के पहले वो मंदिर में पूजा करके जाते हैं, और बाजू के अंदर ये भी चर्च भी है और इसके बाजू में एक मस्जिद भी है, तो सब मिला के ये पूरी भगवान के लिए भी काफी भरोसा करके इसमें आगे बढ़ते हैं। नौ सियाचिन ग्लेशियर में ये लड़ाई जो आप भूल जाओ तो काफी ब्यूटीफुल जगह है, बहुत अच्छी जगह है और बहुत मुश्किल भी नहीं है, एक्सेप्ट क्रेवासेस बहुत दरकम है और इतने बड़े लवली लवली लेक्स हैं, और साइट के अंदर आप जो घोसी में भी देखो तो पूरा वो ग्रीन आइस के लिए बिस्किट में से नदियां चल रही है, तो ये भी अंदर है इसका काफी उसका ब्यूटीफुल एरियाज है। और पीक्स हैं जो जिस दिन सियाचिन की लड़ाई पूरी होकर सब लोग को वहां जाने की छुट्टी मिलेगी तो नहीं तो वर्ल्ड का सबसे मैक्सिमम क्लाइंबिंग एरिया ये हो जाएगा, इतनी यहाँ पर पीक्स है और इतने डिफिकल्ट और चालू पीक्स हैं। यह है सियाचिन टावर, वेरी डेंजरस काम, और सियाचिन ग्लेशियर भी ऐसे ही घूमती घूमती अंदर से पूरी आती है, और वो जो कोई माउंटेनियर होगा वो समझ सकता है कि ये फोर शॉर्टनिंग जैसा है कि इसमें आपको लग रहा है छोटी है, पर एक से ये एक फोटो को एक एंड से दूसरे एंड को जाने को आपको पूरा दिन लगेगा, तो इतना भी वो जाके वहाँ के पूरा वो करना पड़ता है। फिर जैसे थोड़े ऊपर गए तो सियाचिन ग्लेशियर की आपको सब ताकत दिखती है, ग्लेशियर है उसके अंदर क्रेवासेस है, उसके अंदर से आपको जाना है, और कोई जगह ऐसी आइस वॉल है तो आइस वॉल के ऊपर से आप ऑलमोस्ट बैठ के घोड़े की तरह निकलना है, तो गिर गए राइट और लेफ्ट में तो पूरा ये बर्फ से नीचे घुस जाते हो और उसके अंदर जान का खतरा हो सकता है। एंड कोई कोई जगह पर नाला है तो उसके ऊपर लैडर लगा के क्रॉस करना पड़ता है पूरा सामान के साथ, तो वो भी एक पूरा चैलेंजिंग काम हो जाता है। और कोई कोई जगह पे स्ट्रेट लैडर लगानी पड़ती है ऊपर से नीचे आने के लिए, तो इसके अंदर भी बिले और ये पूरा माउंटेनियरिंग का टेक्निक करके ग्लेशियर में जाना पड़ता है। और कोई जगह कुछ नहीं है तो फिर कूदना पड़ता है, ये कूदना भी इतना खतरनाक होता है कि जान निकल रहा है आपका हाथ में। परंतु ये हमारे लिए तो ठीक था, 8-10 आदमी को एक्सपीडिशन था, थोड़े पोर्टर्स थे, परंतु पूरा इंडियन आर्मी के जब 2000 लोगों को ये पूरा मूवमेंट करनी होती तो उसको बहुत ख्याल करना पड़ता है रस्सी और ये और सामान के साथ, तो उसकी भी बड़ी ट्रेनिंग होती है। बीच बीच में ऐसे कैंप से आर्मी के तो जो इसके अंदर ही पूरा विंटर और पूरा ये टाइम ये लोग रहते हैं, और आप देखेंगे तो ये पीछे का जो आइस का टावर है किचन उसके ऊपर लगाया था, जैसे कह करके ऊपर हो सकता है, तो खाना खाने के बाद आपको ऐसे ही लेडर के उतर के नीचे आना है। ये आर्मी के ऐसे भी ये पूरी टफ लाइफ है, परंतु टफ लाइफ में अपना इंडियन सोल्जर्स कोई कम नहीं है, बोरे पर अपनी रोटी बनाई और पूरा जोश में रहते हैं और खा पी के, और आप कहीं भी जाओ तो आपको बहुत वेलकम करने को भी रेडी है, यहाँ लिखा है वेलकम टू कैंप वन, तगड़ा रहो। तो इसी तरह से भी पूरा ये यहाँ की जिंदगी भी चलती है, हर एक कैंप के अंदर पूरा सामान लगाए रहते हैं, कम से कम 6 महीना से एक साल तक का पूरा सामान ये लोग भर के रखते हैं, इसके करके जो मौसम खराब हो गया और हेलीकॉप्टर नहीं आ सका तो खाने की और केरोसिन की कोई आपको कमी नहीं रहे। और जो भी यहाँ आता है सियाचिन पे वो ये बड़े MI हेलीकॉप्टर से सामान आता है, कारण को नीचे से सामान लाना पोर्टर से और वो बहुत मुश्किल काम है, तो कॉन्स्टेंटली ये हेलीकॉप्टरों की फ्लाइट आती ही रहती है और उसमें सामान आता ही रहता है, तो पूरी लड़ाई के अंदर ये भी एक बड़ा देखने वाला एक चीज़ है। और फिर हेलीकॉप्टर से जो सामान आया वो जवान को उठा के ऊपर के कैंप तक ले जाना है और वहाँ पे बैठ के पूरा अपना काम करना है, कोई कोई जगह पर ऐसा रोप वे लगाया है और बाकी कोई कोई जगह पर अपना कुछ सामान उठा के जाना पड़ता है। और जब पूरी बटालियन का चेंज ओवर होता है तो सब लोग को अपना ही पूरा सामान स्लीपिंग बैग लेके कम्प्लीटली ग्लेशियर के ऊपर मूवमेंट करनी पड़ती है, परंतु उनका खास काम तो है आपको लड़ाई, तो यहाँ पे अपना गन का मेंटेनेंस ये भी उसको सब करना पड़ता है, पर यहाँ आमने सामने कोई एनिमी नहीं है, बेसिकली पाकिस्तान ये धार के पीछे है और वहाँ पे आर्टिलरी होता है, पर समझो आप यहाँ नहीं रहो तो वहाँ उन लोग का घुस आने का पूरा चांस रहता है।
और सब छोटे मोटे गन्स है वहाँ पे, आर्टिलरी गन्स, और कभी कभी आप खाना खाने को बैठे हो और सडनली वो लोग उठ के जाएंगे क्योंकि उनको फायरिंग का ऑर्डर आ गया। तो एक भी लड़ाई वो हमारे पहले तो हम लोग गए तभी बहुत एक्चुअल लड़ाई चल रही थी और उसके लिए भी ये पूरा ये बहुत देखने को मिला हमको। परंतु पहाड़ भी जो है ऊपर तो बहुत अच्छे, मैंने कहा ऐसे ये जो राइट में बड़ी पीक दिख रही है वो सिंगी कनरी इंडिया और चाइना के बॉर्डर के ऊपर है, और उसका सिंगी यानी डिफिकल्ट, यानी डिफिकल्ट कांगरी, और ये पहाड़ चढ़ने के लिए बहुत मुश्किल है। और यहाँ जो हम लोग पद्मनाभ पीक चढ़े थे ये उसके नीचे आप देखोगे तो तेराम शहर प्लेटो है, आइस प्लेटो, ये 18 किलोमीटर तक का लॉन्ग पैक आइस है, फ्लैट रोड बट वो कम्प्लीटली आइस के ऊपर। ये भी एक दुनिया का यूनिक चीज है कि 18 किलोमीटर तक आपको बर्फ पे चलते ही जाओ स्ट्रेट लाइन में, और वहाँ पे कोई बीच में नहीं आएगा, और ये चढ़ने के लिए भी वहाँ बहुत मुश्किल था। और आगे जब जाओ तो ऐसे ही आर्मी के कैंप रहते हैं, एक कैंप 5 है कि जिसको हम लोग ने भी यहाँ पार किया, और आप देख सकते हो कि भाई कैंप में इतना बदली होता है, कितने लोग आते जाते हैं, यहाँ काफ़ी सामान भी बहुत कभी कभी पड़ा रहता है। और रूट के अंदर आपको बहुत टाइम ग्लेशियर भी ऐसे क्रॉस करनी पड़ती है, और ये भी प्रॉपर जगह से जाना पड़ता है, उसमें काफ़ी नेतर दिक्कतें हो जाती है। और एक यूनिक चीज़ है सियाचिन ग्लेशियर में, यहाँ पे जो भी मंदिर हैं वो ओपी बाबा के मंदिर हैं, ओपी यानी ऑब्जर्वेशन पोस्ट। आर्टिलरी में जब ये लोग फायरिंग करते हैं एक ऑफिसर आगे जाता है और वहाँ से नीचे वो एनिमी दुश्मन को देख के फिर बोलता है कि आप ये जगह पे ऐसा फायरिंग करो, और एक जब गोला गिरता है तो उसका थोड़ा वो करेक्शन करता है, तो इट इज़ कॉल्ड ऑब्जर्वेशन पोस्ट। और एक था ओम प्रकाश करके ऑब्जर्वेशन पोस्ट है, तो उसने ऐसा काफ़ी गाइड करके लोगों को जान बचाई, तो ही इज बिकम के ओपी बाबा यहाँ पे हमारे मंदिर में है और कोई नहीं है। तो जाने के पहले वो कहेंगे ओपी बाबा हम लोग ऊपर जा रहे हैं, और ऊपर आके पहले ही सलाम करेंगे ओपी बाबा हम आ चुके हैं। तो अंदर भी आप जाओ तो पूरा फ्लैग है, फ्लैग लगा जय ओपी बाबा, और बाकी के जो फ्लैग में आप नाम देखोगे तो वहाँ सब मिक्स्ड नाम है, यू नो एक शेख है, कमल सिंह है, अहिला राम है, नोरबू है, बुद्धिस्ट, हिंदू, मुस्लिम, सब नाम साथ में है। ये कोई कोई कहता है कि भाई हिंदू और मुस्लिम का लड़ाई है, ऐसा नहीं है, लड़ाई है इंडिया और पाकिस्तान का, और इंडिया का मुस्लिम क्रिश्चियन सब लोग साथ मिलके एक साथ लड़ाई कर रहे हैं, और इंडियन मुस्लिम ने भी यहाँ पे काफ़ी शौर्य दिखाया है। तो ये गलत फहमी कभी नहीं हुए कि भाई ये हिंदू और मुस्लिम की लड़ाई हो जाती है। यहाँ पे मिडिल ऑफ द ग्लेशियर में देर इज द पीक, एक तावीज पीक, और वो तावीज पीक के अंदर वो पूरा उसका ये आप देखो तो इसकी बहुत कहानी है। कहते हैं कि एक जमाने में यहाँ पे एक सेंट्रल एशिया का पूरा वो कैंप था, तो वो कैंप के ऊपर ये लोग बाल्टी लोग आके ट्रेडिंग करते थे, और एक दिन वो लोग ने सेंट्रल एशिया को अपने गांव में बुलाया, तो वो लोग गांव से फिर एक लड़की को उठा के चले आए और अपने अपने को साथ ऊपर वो ले गए अपना गाँव झारखंड और सेंट्रल एशिया। तो बाल्टी के लोग सब ने जाके बड़े फेमस वहाँ के मुल्ला थे अमीर हुसैन, तो उनको कहा कि भाई साहब अब इसको कुछ करो, तो अमीर हुसैन ने उसको एक तावीज दिया, जो आपको पीछे तावीज भी दिख रहे हैं उसी का नाम से है। तो उसने कहा कि तावीज आप बिलाफोन ला के पास के ऊपर छोड़ के आइए और घूम के फिर वापस आना, यही रास्ते से वापस नहीं आना। ये लोगों ने तावीज तो वहाँ रख लिया परंतु थक गए थे, बोला चलो वही रास्ते से वापस चला गया। तो एक दो दिन के बाद यहाँ बहुत खतरनाक तूफान आया और पूरा ग्लेशियर को उसने बर्बाद कर दिया, यहाँ पे जो ग्रीनरी थी या थी सेंट्रल एशिया का कैंप थे सब वो तूफान से पूरा टूट गया। परंतु इसने एक मुल्ला की बात पूरी नहीं मानी थी, वो रास्ता घूम के नहीं आए थे, तो ये तूफान इतना स्ट्रांग नहीं था कि जिससे ये रोज फ्लावर्स या खत्म हो जाए, तो फ्लावर्स वहाँ पे रह गए और वो हिसाब से ये ग्लेशियर का नाम पड़ा सियाचिन, और ऐसे एक यूनिक स्टोरी है उसकी। और यहाँ पे एक जो पीक है कॉल्ड बाना पीक और बाना पोस्ट, तो ये पीक के ऊपर पाकिस्तान का कब्जा था, और इसको कॉन्कर करने के लिए इंडिया ने बहुत टाइम कोशिशें की, और फाइनली एक सोल्जर का दस्ता अबाउट 15-20 लोग थे, और अल्टीमेटली उसमें से 4-5 लोग ही ऊपर समिट में पहुंचे, एंड इट वॉज लेड बाई सूबेदार बाना सिंह, और हैंड टू हैंड फाइट हुई, और हैंड टू हैंड फाइट में अल्टीमेटली लोग ने पाकिस्तान को परास्त करके ये पीक अपने हाथ में कर ली। तो तब से इसका नाम रखा है बाना सिंह के नाम पे बाना पोस्ट, और ये बाना पोस्ट पूरा ऑब्जर्वेशन पोस्ट है कि जो
कौन सी हवाई जहाज कहाँ जा रहा है, क्या जा रहा है, उसके लिए बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट है। ये बानापोस्ट की लड़ाई वॉज वेरी इंपॉर्टेंट। और ये है सूबेदार बाना सिंह, वो आज भी जिंदा है, जम्मू में रहते हैं, और इसका ये लड़ाई की वजह से ही पूरा ये अपना बाना सिंह अपना हाथ में आया। दूसरा यहाँ पे एक बड़ी बड़ी पीक भी है, और ये है बड़ी पीक अपना सालतोरो कांगरी, और ये पीक है 1930 का फोटोग्राफ है अपना ये प्रोफेसर डैनाली का, और आज भी देखो तो वही पीक ऐसे ही बड़ी पीक और हाई दिख रही है। ये जो पीछे की है सालतोरो कांगरी, वो पीक नंबर वन वो चढ़ी गई है, पर ये पीक नंबर टू है राइट साइड की जो स्टीप रॉक दिख रहे हैं वो 7720 मीटर की हाइट है, और आज दुनिया की हाईएस्ट अनक्लाइम पीक। परंतु ये चढ़ने के लिए परमिशन मुश्किल है क्योंकि बाजू में पाकिस्तान है। तो ये पीक आज का जो सियाचिन का सब आजकल तो सीज़ फायर है और सब सेटल हो गया, तो ये पीक चढ़ने के लिए वर्ल्ड का मेजर चैलेंज हो जाएगा। और यहाँ पे जो डेनाली जो इटालियन थे वो लोग यहाँ से अपना एक स्टोन के ऊपर भी अपना नाम लिख के गए हैं, वो भी आपको अभी तक भी दिख रहा है। और ये पास है जयराम शहर के ऊपर जो पास है वो पास करके प्रोफेसर डेनाली निकल गए, और वो इटालियन थे तो उसने पास का नाम लिखा कॉल इटालिया, तो जो आज भी प्रोफेसर है, और उसके साथ भी बहुत पोर्टर, तो पोर्टर के साथ ही पूरे जा रहे थे। ग्लेशियर के टॉप के एरिया के अंदर आर्मी भी अपना स्कूटर यूज करते हैं, स्नो स्कूटर, जिसके ऊपर बहुत सामान लगा के जल्दी जल्दी जा सकते हैं, और कभी चांस मिला तो आपको भी इसमें बिठा सकते हैं। और ये स्नो स्कूटर यहाँ पे ये पूरा चल रहा है, और पीछे जो पीक दिख रही है कॉल्ड हॉक पीक, जो सबसे बड़ी और वेरी खतरनाक पीक है वहां की। हम लोग ऊपर आते आते अभी धीरे धीरे इंदिरा कॉल्ड नॉर्दर्न पोस्ट पॉइंट ऑफ सियाचिन ग्लेशियर वहां पे आ रहे थे, और वहां से पीछे देखो तो पूरा ऐसा ग्लेशियर लंबा और नीचे जाता हुआ आपको दिखाई देता है। और ये ग्लेशियर के बाजू के अंदर ही यहाँ पे पास है, पास आपको दिखता है, परंतु पास में जाने के पहले ही जो लास्ट कैंप था वहीं पे पूरा बर्फ आ गया, और हम लोग वहां पे 3 दिन तक फंस गए। और इससे एक ही छोटा कमरे के अंदर 6 लोग 3 दिन बैठे रहना, और एकदम सर पे बहुत तकलीफ हो जाती है, तो तभी आपको मालूम पड़ेगा भाई कितने सोल्जर और जवान लोग कितनी खुशी से और आराम से यहाँ पे रहते होंगे। वहां से आगे जाओ तो यह है पूरा सिया कांगरी करके बड़ी पीक है, जिसका ये आपको ये फेस दिखता है, और बाजू में है उसका तुर्किस्तान ला, ये पास है जो नीचे यही यंग हस्बैंड आए थे 1883 में, और शायद सेंट्रल एशियन ट्रेडर्स भी यहाँ से आते थे। तो ये पास पे हम लोग पहुंचे, 19,000 फीट का पास है तुर्किस्तान ला, और यहाँ आने के बाद हम लोग दूसरे दिन फिर आगे बढ़ने का पहुंचे कॉल इटालिया, ये इंदिरा कॉल। ये इंदिरा कॉल इज अबाउट नियरिंग 20,000 फीट, और ये भारत का सबसे नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है आज, और यहाँ पे आप खड़े रहो तो इट इज पूरा इंडिया का नॉर्थ में आप हो। उसके वो बाजू है उर्दोक ग्लेशियर, टोर्टोइस ग्लेशियर, जिसमें चल के यंग हस्बैंड आए थे, और ये ग्लेशियर आप ऊपर जाओ तो पूरा सेंट्रल एशिया में जा रहा है। और ये जो हम लोग मैं खड़ा था जो फ्लैग लेके नीचे से समझो पानी तो मेल्ट होता है, तो साउथ में आवे तो जाएगा अरेबियन सी में, और नॉर्थ में आवे तो जाएगा लेक लोकनोर में, तो वो कम्प्लीटली साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया का डिवाइड है वो जगह एग्जैक्टली, तो वहां से साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया अलग हो जाते हैं, तो बहुत हिस्टोरिक पॉइंट है। और ये सियाचिन ग्लेशियर में कभी इतना ठंडा हो जाता है कि जो आप गर्म पानी ऐसे हवा में फेंकोगे तो एयर इतनी कोल्ड है कि उसका आइसिकल हो जाएंगे, और नीचे गिरने के पहले ही वो आइस हो जाता है। तो ये समझे विंटर में, हम लोग तो समर में थे, तो विंटर में कोई जाके ऐसा गर्म पानी से आप ऊपर फेंको तो ये कम्प्लीटली आइसिकल होके ऊपर वो लटक जाता है। हम लोग ने इंदिरा कॉल हमारा हो गया तो फिर नीचे आके बैठ के कैंप फायर किया पुराने पैराशूट को जला के, और थोड़ा सेलिब्रेशन किया, और फिर 4-5-6 दिन चलते चलते हम लोग नीचे आ गए सियाचिन बेस कैंप, और बॉयस कैंप पे आके भी ओपी बाबा को सलाम किया कि भाई ओपी बाबा जी हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पे, और धन्यवाद हमारा आपने बहुत रक्षा किया। नाउ इसी सब जगह पे मेरा लड़का था मेरे साथ नवांग कापड़िया, अभी हम लोग कपड़े का बिजनेस था और तभी तो सरनेम कापड़िया है, और वो हमारा दुकान पे हम लोग साथ में बैठते थे, नवांग है, और जब मैं शाम को आऊँ तो उसका मूड मेरे को ठीक नहीं लगे, तो उसको पूछा क्या है, तो मुझे यह कपड़े में नहीं बैठना है पर मुझे आर्मी ज्वाइन करना है। तो
हमने कहा करो, मैं भी इतना घुमा हूँ तो फिर आपको मैं कैसे ना कहूँ। तो उसने बहुत मेहनत की और ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी में गया, वहाँ पे पूरा ट्रेनिंग करके अल्टीमेटली ऑफिसर हो गया। गोरखा रेजिमेंट के 4/3 GR में वो ऑफिसर करके कमीशन हुआ। और जब ऑफिसर के गया तो पहली लड़ाई में थोड़ा साल एक आध दो महीने के बाद उसने मिलिट्री के साथ लड़ाई में वो मारा गया। तो वो हिसाब से जो कश्मीर का और सियाचिन की लड़ाई थी वो ऑलमोस्ट हमारे घर पे आ गई। और ये उसके लिए मॉन्यूमेंट है अपना ये अल्मोड़ा के अंदर। तो ये तो हम लोग ने सोचा कि भाई इसके लिए भी कुछ तो करना चाहिए। तो आते आते हमारी सब यही बात हो रही थी तो भाई एक तो सियाचिन ग्लेशियर इतनी खराब है तो यहाँ पे इतना भी गंदगी हो गई है, इतना एनवायरनमेंट खराब हो गया है। और नेचुरली आर्मी ने जब जान से लड़ना है तो वहाँ एनवायरनमेंट का पहले ख्याल करेंगे, अपना ख्याल करेंगे। तो इसको क्लीन करने के लिए भी कुछ ना कुछ करना चाहिए। और वो जब तक वॉर पूरा नहीं होगा तब तक ये क्लीनिंग करना मुश्किल है। जैसे आप देख सकते हो इतना पूरा कभी कभी खदर होके भर जाता है और इतने फायरिंग हुआ है तो उसके भी पूरे गोले का ये वेस्ट भी पड़ा रहता है। 40-50 हज़ार ऐसे पूरे पड़े रहते हैं कि जिसको भी वापस ले जाना भी बहुत मुश्किल काम है और यहाँ रखो तो भी वो पूरा सड़ने का भी बहुत मुश्किल टाइम है। और काफ़ी गंदा कूड़ा सब ड्रम में भर भर के ग्लेशियर में छोड़ा गया है। एक दिन ये जब ड्रम्स टूटेंगे तो एनवायरमेंट का भी बहुत पोल्यूशन होगा। उसके लिए भी अभी तो काफ़ी मेहनत हो चुकी है आर्मी ने। ये सब आप देखो कि केरोसिन के पाइप लगाए गए हैं कि जैसे करके पंप में केरोसिन ऊपर आता है और वो हिसाब से कभी शॉर्टेज नहीं होए और कभी ह्यूमन बींग से लेके भी नहीं जाना पड़े। लॉट ऑफ सोलर पैनल का वो लगाया गया है और उसकी भी पूरी अभी धीरे धीरे काफ़ी चीज हो रही है। ये जो फोटो है सियाचिन ग्लेशियर और बीच में सोल्जर जा रहे हैं, मेरा एक फेवरेट पिक्चर है। तो यहाँ हम लोग बहुत यंग ऑफिसर को भी मिले। वो कहते हैं कि सर हम लोग देश के लिए जान कुर्बान करने को रेडी है पर कब तक यहाँ बैठेंगे आप? हम तो ठीक है पर हमारे बच्चे और हमारे ग्रैंड चिल्ड्रन भी क्या सियाचिन ग्लेशियर पर बैठ के ऐसे ही लड़ाई करते रहेंगे? ये लड़ाई का कुछ सोल्यूशन तो होना चाहिए, लड़ाई कुछ खत्म तो होनी चाहिए कि ये तो चलता ही रहेगा नहीं सर। और कब तक ऐसे ही खर्चा और ये ह्यूमन बींग के लिए अपने करेंगे? तो उसके लिए फिर हम लोग ने स्टडी किया तो एक यूनाइटेड नेशंस के अंदर एक ऑर्गेनाइजेशन है IUCN, इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर। तो जब दो नेशन लड़ाई कर करके थक जाए तो रास्ता नहीं मिल रहा है तो दे क्रिएट व्हाट इज कॉल्ड अ पीस पार्क, शांति का एक पार्क बनाते हैं कि जिसमें दोनों आर्मियां निकल जाती है और खाली नेचर को वहां ग्रोथ करने को दो 50 साल 30 साल और नेचर धीरे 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 अपनी रिजुविनेट होगी। और उसके लिए आपको दुनिया से बहुत पैसे मिलते हैं, एक्सपीरियंस मिलता है, साइंटिफिक नॉलेज मिलता है और आपका भी प्रॉब्लम सोल्व हो जाता है। तो ये IUCN का जो पीस पार्क का जो है प्रोजेक्ट तो वो हम लोग ने प्रपोज किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, इंडियन आर्मी को, सबको कि भाई ये करने से शायद सियाचिन ग्लेशियर को आप बचा सको। और इंडिया के आजू बाजू नेबर में भी ऐसे बहुत से पार्क है जैसे आप देख सकते हो, पर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कोई नहीं है परंतु नेपाल और तिब्बत और सब जगह पे ऐसे पार्क बहुत है। पर और ये पार्क में एक मेन चीज वो है कि भाई जब तक दो साइड नहीं माने तब तक ये पार्क नहीं कर सकते। एक पार्क तो इंडिया तो तैयार है पर पाकिस्तान कभी कबूल नहीं होता है तो वो हिसाब से मुश्किल हो रहे हैं। तो इसी के जवाब में एक 2002 के साल में यूनाइटेड नेशंस ने एक डिक्लेयर किया था ईयर ऑफ माउंटन, ये माउंटन का साल है। तो उसके सेलिब्रेशन में मैं ये दिख रहा हूँ आगे और पीछे दो पाकिस्तानी माउंटेनियर्स और एक हमारे इंडियन फ्रेंड, हम लोग माउंट आल्प्स में जाके एक पीक चढ़े। उसको ये बताना था कि अभी हम माउंटेनियर्स इंडिया और पाकिस्तान के दोनों एक है और हम लोग मानते हैं कि भाई सियाचिन को बचाना चाहिए और अपना इतना भी जो पूरा ये कम्प्लीटली ग्लेशियर हो है उसको प्रोटेक्ट करो। और समिट के ऊपर शायद फर्स्ट टाइम इंडिया और पाकिस्तान का दोनों फ्लैग हम लोगों ने एक साथ फ्लोर पे लगाए और कि भाई दोस्ती का हाथ बढ़ाए। परंतु अभी इतना भी बहुत सालों से जो अपना मन के अंदर भी जो चलता रहता है ट्रेनिंग और बचपन से तो थोड़ा तो कंपटीशन हो ही जाता है। तो जैसे भी फ्लैग खोले तो मेरा कंपेनियन ने कहा अपना इंडिया का फ्लैग थोड़ा ऊपर कर दें तो यू विल फाइंड फॉर इंडिया का फ्लैग थोड़ा ऊपर है। परंतु इसी तरह का जो फ्रेंडशिप और सबसे जो काम हुए तो शायद सियाचिन का भी प्रॉब्लम और एकदम हो सके। आज सियाचिन ग्लेशियर ऑलमोस्ट दुनिया में हर एक जगह पे मालूम है, अभी सीजफायर होने से कम है परंतु टाइम और बड़े बड़े मैगजीनों में सियाचिन ग्लेशियर आता है
और इंडियन गवर्नमेंट को भी ये पूरा मालूम है कि मनमोहन सिंह की जब सियाचिन ग्लेशियर गए थे तो भी उसने भी टॉक ऑफ पीस ऑन सियाचिन माउंटेन पीस, तो वो माउंटेन पीस वो हमारे सियाचिन ग्लेशियर के बारे में ही बात कर रहे थे, पीस पार्क के बारे में। तो होपफुली एक दिन सब ये गार्बेज और सब क्लियर किया जाएगा, ये सब नई नई सियाचिन चीज की होगी और इसी हिसाब से शायद रोहित को वापस खेलने का चांस मिलेगा। आई होप आप लोग को ये सब सियाचिन ग्लेशियर का ये पसंद आवे और उसकी पूरी ये आप समझ लें। थैंक यू।